નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો પ્રથમ પૂજ્ય શ્રી મહાગણપતિજીનું નામ લઈને આજના આ સેશનની શરૂઆત કરીએ આજે ગાલા અસાઇમેન્ટના પ્રશ્નપત્ર ચાર જેનો વિભાગ એ એની શરૂઆત કરીશું સૌ પ્રથમ છે નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે દે ગયે વિકલ્પો મેં છે सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए पहलू है मौलाना अबुल कलाम के अनुसार सबसे बड़ा काम क्या है तो जवाब है जीवन जीना बीजू प्रोफेसर रामेश का ड्रीम प्रोजेक्ट क्या था मानव प्रक्षेपण यंत्र बनाना गुरु गोविंद सिंह की पत्नी क्या सुनकर प्रसन्न हुई पुत्रों की मृत्यु की खबर सुनकर त्यार पछी, सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए चुथु चोरी करना अच्छा नहीं है परंतु आज की स्थिति बड़ी लाचार हो गई है पांचमो अविनाश के साथी पंचायत घर पर पत्थरबाजी कर रहे थे छठू शादी राम को सदानंद के अंतिम समय पर उस उनके सिरहाने से अलबम मिला यार पी आग निम्नलिखित वाक्यों में से सही वाक्यांश चुनकर पूरा वाक्य फिर से लिखिए व्यापारी ने अपनी अंतिम सांस लेते समय रुपयों की थैली मजबूती से हाथ में पकड़ रखी थी क्योंकि उसे अंतिम समय तक अपनी इच्छाओं की पूर्ति की उम्मीद थी आठवों छे बुढापा तृष्णा रोग का अंतिम समय है जब संपूर्ण इच्छाएं एक ही केंद्र पर आ जाती आ है भगवान की मूर्ति की स्थापना करने के बाद अ उनके कहे अनुसार चलना चाहिए तार पे निम्नलिखित तो प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए दस सावक किसके बाणों से घायल हुआ था? सावक दंतुल के बाणों से घायल हुआ था अगर विदेश जाकर शुद्धा किस क्षेत्र में पढ़ाई करना चाहती थी उत्तर छे विदेश जाकर शुद्धा कंप्यूटर विज्ञान के क्षेत्र में पढ़ाई करना चाहती थी त्यार पछी आगर निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दो तीन वाक्य में लिखिए बारहवों हमारी खुशी हमें कब खुश नहीं कर सकती तेनों उत्तर छे हम जो कुछ अपने लिए करते हैं उसमें भी दूसरों का भाग होता है हम खुद खुश होकर दूसरों को खुश करते हैं और दूसरों को खुश देखकर खुद खुश होने लगते हैं लेकिन जब हमारे चारों तरफ उदास चेहरे जमा हो जाए तब हमारी अपनी खुशी हमें खुश नहीं कर सकती अथवा माँ पेलो अणु तथा परमाणु किसे कहते हैं उत्तर छे किसी वस्तु के छोटे से छोटे अंश या कण को अणु कहते हैं परमाणु किसी पदार्थ या सबसे छोटा वह अंश होता है जिसके ओर टुकड़े न हो सके अणु की रचना परमाणुओं से होती है तथा परमाणुओं का आकार मिलता है उसके अपने भीतर मौजूद इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के कारण आगर छे निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर वाक्य में लिखिए तेरम बिस्मिल की आध्यात्मिक धार्मिक और सामाजिक उन्नति में उनकी मां का क्या योगदान रहा उत्तर छे बिस्मिल आरंभ में बड़े ध्रुत बालक थे ध्रष्ट बालक थे पिता और दादी से उनकी कभी नहीं बनती थी उनमें संस्कार भरे तो उनकी माँ ने माँ के उपदेश बिस्मिल के लिए देववाणी के समान थे माँ ने ही उनमें दया और सेवा की भावना लगाई माँ के प्रोत्साहन से ही बिस्मिल में धर्म के प्रति रुचि उत्पन्न हुई कभी स्नेह से और कभी हल्की ताड़ना से माँ ने उनमें तरह तरह के सुधार किए माँ ने पुत्र को आर्य समाज में प्रवेश करने का समर्थन किया इतना ही नहीं समाज सेवा की समितियों में भी पुत्र को कार्य करने की प्रेरणा दी लखनऊ कांग्रेस में शामिल होने के लिए माँ ने बिस्मिल को खर्च दिया इस प्रकार यह कहने में जरा भी अतिशयोक्ति नहीं है कि बिस्मिल को बिस्मिल उनकी माँ ने बनाया माँ के कारण ही बिस्मिल की આધ્યાત્મિક ધાર્મિક ઓર સામાજિક ઉન્નતિ ઉત્તર છે પંડિત શાદી રમ ગરીબ થે પર દિલ કે બુરે ના થે ઉમે યજમાન लाला सदानंद से लिया गया कर्ज बोझ के समान लगता था वे चाहते थे कि जिस तरह भी हो उनका रुपया अदा कर दे वैसे लाला सदानंद को इस रकम की ज्यादा परवाह न थी वे चाहते थे कि शादी रुपये देने की कोशिश न करे उन्होंने इसके लिए कभी तकादा तक नहीं किया था पर शादी सोचते थे कि वे कुछ नहीं कहते तो क्या हुआ इसका मतलब यह थोड़े ही है कि मैं भी निश्चिंत हो जाऊँ इसलिए शादी राम के दिल में शांति न थी अथवा म्यार पछी आप निम्नलिखित कथनों का आशय स्पष्ट कीजिए चौदमों छे आज जीवन में धन ही जीवन का नियंत्रक बल बन गया है उत्तर छः आज के जमाने में धन बहुत महत्वपूर्ण हो गया है चाहे छोटा काम हो या बड़ा बिना धन के उसे पूरा नहीं किया जा सकता गरीब आदमी को अपना और अपने परिवार का पेट पालने और तन ढकने के लिए धन की आवश्यकता होती है अमीर आदमी को और अधिक अमीर बनने के लिए धन की जरूरत होती है आज के मनुष्य की वृत्ति और प्रवृत्ति दोनों ही भ्रष्ट हो गई है इस तरह आज धन की धन ही जीवन का नियंत्रक परिबल बन गया है अथवा माँ लातों के देव बातों से नहीं मानते उत्तर छे समाज में दो तरह के लोग होते हैं कुछ लोग प्रेम से कहने पर कोई काम करते हैं तो कुछ लोग लाख समझाने पर भी वह काम नहीं करते लेकिन मारने या डांटने पर वे उस काम को करने के लिए तैयार हो जाते हैं ऐसे लोग प्रेम की भाषा ही समझते हैं। उनके साथ नरमी का व्यवहार न कर कड़ाई से काम लेना पड़ता है उनके साथ उसी भाषा में व्यवहार करना चाहिए जिस भाषा को वे समझते हैं विद्यार्थी मित्रों मारिया चैनल ने લાઈક કરજો શેર કરજો અને સબસ્ક્રાઈબ અવશ્ય કરી લેજો જેથી જેથી આવનાર તમામ વિડીયોની માહિતી સૌપ્રથમ તમને મળે